Hello everyone, welcome to the another episode of Hotel Management Guru, and I am your host Vijay Singh. In this particular video, we'll be talking about what are the sub departments of food production departments, means kitchen ke andar kaun kaun se sections hote hain, kaun kaun se outlets hote hain. Jaise humne discuss kiya tha, same like coffee shop, the same like F&B service, we had discussed the sub departments, sub sections which comes under F&B service. Waise hi we will try to cover up food production sections also. But let me tell you, food production and the F&B service, they go side by side, means they cannot work separately. They have to, they are totally dependent on each other, because whatever the order which the guest gives to the F&B service, it has to be passed on to the kitchen section. So kahin na kahin ye dono aapas mein itne interrelated hain ki ek ke bina dusre ka kaam nahi chal sakta. So, अब हम डिस्कस करते हैं, लेट्स डिस्कस देयर सब डिपार्टमेंट्स. नाउ इफ वी टॉक अबाउट किचन सेक्शन, द फर्स्ट मेजर सब डिपार्टमेंट कम्स इज मेन किचन. व्हाट इज मेन किचन? मेन किचन इज अ सेक्शन विच इज अ वेरी लार्ज एरिया, इट्स अ लार्ज सेक्शन वेयर यू हैव मल्टीपल आउटलेट्स, मल्टीपल सेक्शंस वेयर द फूड इज बीइंग प्रिपेयर्ड. नाउ मेन किचन बनाया किस लिए है, किन किन आउटलेट्स के लिए बनाया गया है? मेन किचन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डिलीवरिंग द फूड एंड बेवरेजेस टू कॉफी शॉप, रूम सर्विस, समटाइम्स यू हैव बार ऑल्सो, द स्नैक्स गोज फ्रॉम द बार, स्नैक्स गोज टू बार्स ऑल्सो. सो यू नीड टू हैव अ लार्ज किचन, एंड इन दिस लार्ज किचन वी हैव सब सेक्शंस लाइक इंडियन, कॉन्टिनेंटल, चाइनीज और इटालियन. Then we can also go for some salads and all. So ये ध्यान रखना है हमें, because coffee shop का जो menu है, that is multi cuisine menu. So whatever the dishes which are listed in the menu, they had to be prepared by the main kitchen, and you need a separate counters. And South Indian sections also we have, like where we prepare dosas and all South Indian dishes. So main kitchen के अंदर ये आता है. अब main kitchen को जो हैंडल करता है, द पर्सन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कोऑर्डिनेटिंग विद द एफएनबी सर्विस इज द शेफ विच इज रिक्वायर्ड, विच वी कॉल इट एज अ अबॉयर. अबॉयर अबॉयर इज अ पर्सन हु रीड्स द केओटी विच कम्स फ्रॉम द एफएनबी सर्विस, एंड दे ही पास ऑन द इंफॉर्मेशन टू डिफरेंट सेक्शंस अबाउट द केओटी, एंड अकॉर्डिंगली शेफ प्रिपेयर्स द फूड. अब यहां पे मेन किचन हो गया. मेन किचन के साथ में ही अगर इफ आई टॉक अबाउट, वी हैव अ पेंट्री. नाउ व्हाट इज द रोल ऑफ अ पेंट्री? पेंट्री इज अ प्लेस वेयर द कोल्ड preparations are made, means cold dishes and cold section hai keh sakte hain, jahan pe aapka basically aapka sandwiches, juices, shakes, fruits, and we can also say yahan pe desserts are also served to different sections of the outlets. Now the banquet kitchen, what is the role of a banquet kitchen? Banquet is area where we need to serve guests on a large scale. So we have gatherings on a large scale. So whatever food which is to be made for all those people who have gathered in the banquets for special occasions like marriage, any event, any press conferences, the food need to be prepared on a bulk scale. And for that particular area, we have a separate kitchen called as banquet kitchen. And if we talk about the garde-manger part, garde-manger is a word which is associated with the salad part, means whatever the cold preparation which goes to the different sections of the outlet, especially coffee shop and the banquet, salad preparation, it is a mass production, a factory outlet, we can say it's a factory outlet for making salads. Salads yahan pe bulk mein bante hain, bade bade platters mein snack salads aapke banaye jaate hain, and these salads are being displayed on the banquet's counters for the guests, because the course wise jo menu hum decide karte hain, starting from soup, salad, starters, main course, desserts, to usme salad jo part hai, salad ki jo preparations hain, that will be taken care by the garde manger. Ek aur cheez bata dun, jo bhi coffee shop ka breakfast mein, ya breakfast chhodiye, breakfast mein ya breakfast chhod ke agar hum baat kar rahe hain, mein lunch mein ya dinner mein, to jo salad aata hai banquet ka garde manger se, wo salad aapka is made by the garde manger section. So this was garde manger. Then we have specialty restaurant kitchens. Ab since hamare paas hotel ke andar we have specialty restaurants,
जहाँ पे यू नीड टू प्रोवाइड गेस्ट स्पेशल सर्विसेज ऑल्सो, फॉर दैट वी हैव अ स्पेशल किचन, अलग से सेपरेट किचन होते हैं हु आर टोटली रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर ओन फूड एंड बेवरेज सप्लाई. कोई भी ऑर्डर आपका उस किचन, जैसे मान लीजिए इंडियन रेस्टोरेंट किचन है, इंडियन स्पेशलिटी रेस्टोरेंट है, तो फूड जो भी प्रिपेयर होगा उसके लिए हमारा सेपरेट किचन होगा, नॉट द मेन किचन और द गार्ड मैनेजर कहीं से या बैंक्वेट किचन से खाना आएगा. उसके लिए वी हैव अ डेजिग्नेटेड किचन बिकॉज वी नीड टू फोकस ऑन द क्वालिटी, टाइमिंग ऑल्सो, एंड द बेस्ट पार्ट इज गेस्ट इज पेइंग यू सो मच मनी फॉर अ सिंगल पोर्शन ऑफ फूड. सो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वी नीड टू डिजाइन अ स्पेशल किचन. और किचन, उस किचन की खासियत ये होती है कि वहां पे वी हैव लाइव सेक्शंस ऑल्सो, वी हैव लाइव ग्लास सी तंदूर होते हैं जहां पे गेस्ट कैन सी देयर फूड प्रिपेयर बींग प्रिपेयर इन फ्रंट ऑफ देम. तो वो एक कॉन्सेप्ट, एक अलग ही कॉन्सेप्ट है फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट्स का या स्पेशलिटी रेस्टोरेंट्स का बात करूं तो. उसके लिए हमारे पास किचन अलग है. नाउ इफ वी टॉक अबाउट अदर सेक्शंस, वी हैव बेकरी ऑल्सो. अब बेकरी वर्ड से पता लगेगा, बेक्ड प्रोडक्ट्स, जो भी आपका बेकरी में ब्रेकफास्ट में जो आपका कॉफी शॉप में लगता है या बैंक्वेट के अंदर जो बेकरी प्रोडक्ट्स आने हैं, हाई टी आ गई है किसी आफ्टरनून में, टी कॉफी किसी इवेंट में आती है, तो उसके लिए जो भी बेकरी के प्रोडक्ट्स हैं, कुकीज हैं, केक्स हैं, वो सारा का सारा बेकरी सेक्शन बनाता है. ओके, इफ वी टॉक अबाउट द बुचरी सेक्शन, लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज द रोल ऑफ अ बुचरी डिपार्टमेंट, बुचरी सेक्शन. अब बुचरी सेक्शन हमारा सबसे पहले, ये लोकेशन इसकी कहाँ होती है, लोकेशन इट इज नेयर टू द मेन स्टोर, या कह सकते हैं रिसीविंग एरिया, जहां पे जो भी प्रोडक्ट आपका होटल के अंदर आता है, जो परचेज डिपार्टमेंट ऑर्डर करता है उसकी रिसीविंग जहां पे होती है, वहां से उसी के साथ में यू हैव अ मेन स्टोर, मेन स्टोर के साथ में यू हैव अ बुचरी सेक्शन. सो वट एवर द रॉ मीट, जो भी आपका मीट आएगा, चाहे पोल्ट्री है, चाहे वो सी फूड है, चाहे वो आपका चिकन है, चाहे वो आपका फिश है, प्रॉन्स है, लॉबस्टर है, इवन पोक है, कोई भी आपका मीट प्रोडक्ट जो आएगा, इट कम्स टू द रिसीविंग सेक्शन. रिसीविंग सेक्शन से इट इज बीइंग रिसीव्ड बाय द मेन स्टोर एंड इट इज गिवन टू द बुचरी सेक्शन. वहां से बुचरी सेक्शन करता क्या है, उन प्रोडक्ट को अकॉर्डिंग टू द इशू, जो भी इशू करने आता है किचन सेक्शन से, उसको अकॉर्डिंगली उसके हिसाब से उनके कट्स को उनको आगे पास ऑन करता है. एंड अगेन उसका बेसिकली कटिंग का काम है, मीन्स जो भी खाना, ब्रेस्ट है, चाहे चेस्ट है, चाहे लेग है, चाहे मटन को किस तरह पोर्शन में भेजना है आगे, तो वो सारा सारा काम जो है वो आपका बुचरी सेक्शन करता है. एंड एट लास्ट वी हैव कमिश्नरी सेक्शन. कमिश्नरी सेक्शन जैसे बुचरी सेक्शन है वैसे ही कमिश्नरी सेक्शन है, ये भी आपका मेन स्टोर के साथ ही होता है, रिसीविंग एरिया के पास ही होगा. इसका काम क्या है, इसका काम क्या है कि वेजिटेबल स्टोर हाउस है एक तरह का. वेजिटेबल स्टोर हाउस मीन्स जो भी आपका वेजिटेबल्स आपकी रिसीव होंगी, That will be going directly to the commissary section, जहां पे इसको store करके रखते हैं. And according to order issue, जब आता है issue note आता है, तो उसको main store वाले इसको issue करके आगे to the different sections में pass on कर देते हैं. तो I think these were the points जो कि हमने cover किए, sub sections which comes under food production department. एक बार let's take a recap of this. Main kitchen, we had pantry, we had banquet kitchen, we had specialty restaurant kitchen, we have garde manger, we have bakery, we have butchery, and we have commissary. तो ये जो सारे सारे सब सेक्शंस हैं, ये सारे सारे मिल के कहीं ना कहीं होटल के अंदर गेस्ट को फूड, बेस्ट फूड, ग्रेट क्वालिटी फूड प्रोवाइड करने की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं. और यही किचन डिपार्टमेंट एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो कि बैकएंड पे रह के गेस्ट को सपोर्ट करता है, गेस्ट की हेल्प करता है इन टर्म्स ऑफ देयर फूड ऑर्डर्स. आई होप द वीडियो इज अंडरस्टूड